हेलो नो वेलकम दोस्तों, मनी इनकम की एक और नई वीडियो के अंदर आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो मेरे भाइयों, आज फिर से एक नया वीडियो लेकर आपके हाजिर हूं। आज के जो वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं सबसे ब्रांड न्यू अपडेट के बारे में। जी हाँ गाइस, ब्रांड न्यू अपडेट के बारे में, ब्रांड न्यू गेम के बारे में। गाइस आज का जो गेम है सबका फेवरेट गेम है, जो कि आप लोग पता लग गया होगा, नाम है सबवे सफर। जी हाँ गाइस, सबवे सफर गेम से आप लोग कैसे पैसे कमा सकते हैं वो मैं आप लोगों को वीडियो में बताऊंगा। और आप भी जानना चाहते हैं कैसे आप लोग सबवे सफर से पैसे कमा सकते हैं, तो इससे बढ़िया वीडियो आप लोग यूट्यूब में कहीं पर नहीं मिलेगा। तो जरूर से वीडियो को एंड तक देखना। और मैं बता दूं, आज का जो वीडियो होने वाला है अब तक का बेस्ट वीडियो होने वाला है। तो हाँ मेरे भाइयों, सबसे पहले आप लोग सुन लो, आपका फोन में सबसे जो मेन बात है, स्टेप नंबर 1 आपका फोन में जो सबवे सफर गेम होना चाहिए। और स्टेप नंबर 2 आपका जो सबवे सफर गेम है ब्रांड न्यू अपडेट होना चाहिए। क्योंकि कुछ दिन पहले 2 या 3 दिन पहले जो प्ले स्टोर में 10 MB का अपडेट आया है, उसको आप लोग अपडेट करना जरूरी है। नहीं किए तो जरूर से इस वीडियो देखने के बाद पहले तो अपडेट कर लेना, उससे पहले इस वीडियो को कंप्लीटली देखना। और थर्ड स्टेप आप लोग पूछोगे आप लोग इससे कैसे अर्निंग होगा, उसमें तो कोई वॉलेट भी नहीं है जिससे मैं ऑन करूँ या उसको विड्रॉ करूँ। तो सुनो भाई, उसके लिए आप लोग दूसरा एक APK को डाउनलोड करना पड़ेगा। उसको कैसे डाउनलोड करना है वो जिम्मेदारी मेरी है, मैं आप लोग को बता दूंगा। और कैसे डाउनलोड करना सब मैं बता दूंगा। बस आप लोग वीडियो को ध्यान से देखो और स्टेप बाय स्टेप जरूर से फॉलो करना। और उसके बाद में सुन लो गाइस, आप लोग जितना सबवे सफर में जितना भी पॉइंट करते हो उसको आप लोग कन्वर्ट करोगे। एक पॉइंट का मतलब 1 कॉइन होता है, ठीक है गाइस। 1 पॉइंट का 1 कॉइन और 1 कॉइन का 1 रुपीस। तो आप समझ लो कितना ज़्यादा आप लोग अर्निंग करने वाले हो। तो आप लोग को अब तक पता लग गया होगा कितना जहर वीडियो होने वाला है, कितना खतरनाक वीडियो वाला, कितना ज़्यादा अर्निंग वाला वीडियो होने वाला है। तो इसी बात है, फटाफट वीडियो को लाइक करो, नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन दिखेगा, जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करो। क्योंकि ऐसा ही ब्रांड न्यू वीडियो मेरे चैनल पे आता रहता है, जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कर रखना ऐसे न्यू वीडियो पाने के लिए। तो चलिए गाइस, वीडियो को ज़्यादा लॉन्ग नहीं करेंगे, वीडियो फटाफट शुरू करेंगे। तो आइए चलिए गाइस, वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, तो वीडियो से पहले मैं आप लोगों को बता दिया था, आप लोग सबसे पहले तो आप लोग का जो सबवे सफर गेम है वो ब्रांड न्यू होना चाहिए, मतलब प्ले स्टोर से अपडेट होना चाहिए। तो सब मस्टली उसको अपडेट कर लेना। उसके बाद आप लोगों को मैं बता दें कि एक APK को डाउनलोड करना पड़ेगा। तो उस APK को डाउनलोड करने डिस्क्रिप्शन में जाओ, वहाँ पर लिंक दिया गया इस APK को डाउनलोड कर लो। तो उसके बाद इंस्टॉल करके नाम नंबर दे के साइन इन कर लो। कर लेने के बाद इसको ओपन करोगे तो ऐसा कुछ इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। तो आ जाने के बाद सबसे पहले आप लोग इंटरफेस देख पाओगे, यहाँ पर 1 रेफर 100 रुपीज़, मतलब एक रेफर का आप लोग को 100 रुपये यहाँ पर देगा। तो ये सबसे बड़ा एडवांटेज, यहाँ पर ढेर सारे अर्निंग कर सकते हो, मतलब अपने दोस्तों के साथ शेयर करके बहुत सारे पैसे जो है यहाँ से अर्निंग कर सकते हो। एक दोस्त का 100 रुपये करके मिलेगा और इसको आप लोग इजीली अपना वॉलेट में ट्रांसफर भी कर पाओगे। तो उसके बाद आ जाते हैं मेन बात पे, जहाँ से सबवे सफर गेम कहाँ से खेले। तो यहाँ पर थर्ड लाइन पे देखो, यहाँ पर मेट्रो सबवे बोल के लिखा हो, मेट्रो सबवे। तो इसको आप लोग ओपन करना। ओपन करने के बाद आप लोग का ऐसा कुछ इंटरफेस आपके सामने शो कर जाएगा। तो थोड़ा आप लोग डाउनलोड करना। डाउनलोड करने के बाद थोड़ा देर वेट करना। वेट करने के बाद ये जो गेम है ओपन हो जाएगा। ओपन हो जाने के बाद इसको आप लोग पैसे दे भी लगा के खेल सकते हैं या फ्री में भी खेल सकते हैं। और गैस मैं बता दूँ, ये जो गेम खेला होगा गाइस 3 बंदे में होगा, मतलब आप सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन। इसमें से आप लोग को जीतेगा वही, उसी को पैसे मिलेंगे। मतलब सोच लो गाइस, आप 75 पॉइंट करते हो और सेकंड बंदा जो है वो 85 पॉइंट करता हो, जो थर्ड बंदा वो 100 पॉइंट कर देता। तो थर्ड बंदा जो जीत गया उसको 100 पॉइंट जो है उसका आप लोग को बेनिफिट उसको मिल जाएगा। तो आप मान लो आप 101 पॉइंट करते हो तो आपको बेनिफिट मिलेगा, मतलब तीनों में से एक ही को बेनिफिट मिलेगा, मतलब पूरा बेनिफिट उसी को मिलेगा। सेकेंड और थर्ड का कोई ऑप्शन नहीं है, फर्स्ट बंदा को मिलेगा। तो जरूर से गाइस आप लोग को मस्टली याद रखना है, सबवे सफर सबसे पहले तो अपडेट होना चाहिए आप लोग प्ले स्टोर से। आप लोग अपडेट नहीं करके खेलते हो तो आप लोग समझ लो इस APK को डाउनलोड करके ओनली फॉर खेलते हो, तो आप लोग को जो आप लोग गेम तो खेल पाओगे, लेकिन कैसे आपका अर्निंग जो नहीं होगा। आप लोग ऑटोमेटिक गेम शुरू हो जाएगा, आप अकेले मतलब ओनली वन सिंगल ही खेलोगे, थर्ड पर्सन नहीं आएगा, सेकंड पर्सन भी नहीं आएगा। तो जरूर से याद रखना ये बात। और इस APK का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया, वहाँ से डाउनलोड करना। क्योंकि दूसरी जगह से डाउनलोड करोगे गैस तो आप लोग को सिंपली गैस नॉर्मल वर्जन मिलेगा, प्रो वर्जन नहीं मिलेगा। मैंने जो डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया वो प्रो वर्जन है, तो जरूर से प्रो वर्जन को डाउनलोड करना, नॉर्मल को डाउनलोड नहीं करना। क्योंकि उसमें ये सब गेम नहीं है, उसमें खाली ओनली फॉर जस्ट सिंपल गेम है। उसमें अर्निंग वाला जो गेम है वो नहीं है, सिर्फ प्रो में वो गेम है अर्निंग वाला, ठीक है। तो सिंपल भी मिल जाएगा, 1-2 अर्निंग गेम मिल जाएगा, मगर कैसे ये गेम आप लोग को नहीं मिलेगी, प्रो वर्जन में मिलेगा। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दिया, वहाँ से डाउनलोड कर लेना। और फिर से मैं बता रहा हूँ, सबवे सफर गेम को जो है अपडेट करके रखना प्ले स्टोर से। तो आई होप इस वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा आप लोगों को। तो इस वीडियो में फुल सपोर्ट देना, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और प्यारा सा आपका कमेंट कर देना। तो आई होप गाइस आज का वीडियो इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलेंगे। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, सी यू। और हाँ, और चैनल पे मेरा एक और वीडियो जिसमें आप लोग 600 रुपये पर डे अर्न कर सकते हो, उस वीडियो को देखना मत भूलना। तो जरूर से जाओ मेरे चैनल पे वो वीडियो भी देख लेना। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, अलविदा।